इसका नट खोल दिया तो देख सकते हैं कैसा आवाज़ आ रहा है कवर का। बहुत ज़्यादा ही मिसफायर है इसमें। ये कवर का आवाज़ है मिसफायर के कारण। तो मिसफायर क्यों हो रहा है अभी मैं चेक करूँगा। तो अभी मैं सबका कपलर निकाल के देखूँगा कौन सा सिलेंडर में मिसफायर है। तो पहले 1 नंबर से शुरू करता हूँ। ये सिलेंडर ठीक है, ये कॉइल भी ठीक है, सिलेंडर भी काम अच्छा से कर रहा है। अब ये 3 का चेक करना है। बंद हो गई गाड़ी, अब ये स्टार्ट करके चेक करता हूँ। 1 नंबर चेक हो गया है। अब दूसरा नंबर चेक करता हूँ। दूसरा नंबर निकाल कर चेक करता हूँ। ये भी ठीक है। 1 और 2 दूसरा 1 नंबर और 2 नंबर सिलेंडर ठीक है। अब 3 और 4 चेक कर रहूँगा क्योंकि फिर से बंद हो गया गाड़ी। गाइस तो 1 नंबर और 2 नंबर काम कर रहा है। अब तीसरा नंबर निकाल के चेक करता हूँ तीसरा नंबर कॉइल काम कर रहा है या नहीं कर रहा है। गाइस देख सकते हैं 3 नंबर कॉइल काम नहीं कर रहा है, यानी कि 3 नंबर सिलेंडर काम नहीं कर रहा है। अब 3 नंबर में डाल देता हूँ। 3 नंबर काम नहीं कर रहा है और 4 नंबर चेक करता हूँ। गाइस 4 नंबर भी काम नहीं कर रहा है। 4 नंबर सिलेंडर और 3 नंबर सिलेंडर काम नहीं कर रहा है। तो ये दोनों कॉइल ख़राब है, तो हम ये दोनों कॉइल को चेंज करेंगे। अब ये दोनों कॉइल को चेंज करेंगे। तो उससे पहले मैं क्या करता हूँ, 3 और 4 को मैं 1 और 2 में डाल दूँगा और 1 और 2 3 और 4 में डाल दूँगा। ऐसे चेक हो जाएगा कॉइल का प्रॉब्लम है या इंजेक्टर का प्रॉब्लम है या स्पार्क प्लग का प्रॉब्लम है, तो ऐसे चेक हो जाएगा। अब इसको एक्सचेंज कर दिया हूँ। अब इसको स्टार्ट करके देखते हैं। अब प्रॉब्लम आना चाहिए 1 और 2 में, 3 4 में प्रॉब्लम नहीं आना चाहिए। 1 और